हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नरिन मेडिकल चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्राई फ्रूट्स के बारे में, यानी कि सूखी खांसी के बारे में। दोस्तों, सूखी खांसी के लिए प्रयोग की जाने वाली 3 बेस्ट सिरप के बारे में आज हम आपसे चर्चा करेंगे। दोस्तों, जो है आस्तागन डीएक्स, ग्लिंटस एल और कोडेक्सेल। ये तीनों ही सिरप बहुत इफेक्टिव सिरप हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट है इनका, और इंडिया की सबसे फेमस ब्रांड नेम सिरप है। दोस्तों, तो सबसे पहले अपन बात करेंगे आस्थागन डीएक्स के बारे में। दोस्तों, आस्थागन डीएक्स 3 दवाओं से मिली हुई दवा है, यानी आस्थागन डीएक्स सिरप में 3 दवाओं का मिश्रण पाया जाता है। दोस्तों, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्पन, क्लोरोफेनेरामाइन और फेनिलफ्राइन पाया जाता है। दोस्तों, तो अपन बात करेंगे डेक्स्ट्रोमेथोर्पन। डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हमारे मस्तिष्क की तंत्रिका में खांसी पैदा करने वाले तंत्र को अवरुद्ध करके काम करती है। दोस्तों, अब अपन फेनिलफ्राइन की बात करें दोस्तों, तो फेनिलफ्राइन का उपयोग हमारे नाक की रक्त वाहिनियों को सिकुड़ने का काम करती है। दोस्तों, अब अपन क्लोरोफेनेरामाइन की बात करें दोस्तों, तो क्लोरोफेनेरामाइन दवा एक एंटीहिस्टामिन दवा है, जो हमारे मौसमी एलर्जी है, फीवर, बहती नाक दोस्तों और आंखों से पानी आना के लिए बहुत उपयोगी है, बहुत इफेक्टिव है। दोस्तों, इसके कुछ फेमस ब्रांड नेम है दोस्तों, आस्थागन डीएक्स, मैकवेरी डीएक्स और कपलोन डीएक्स और एम्ब्रोलाइट डीएक्स। ये इसके कुछ फेमस ब्रांड नेम है दोस्तों, जो आपको किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे ग्लिंटेक्स एल के बारे में। दोस्तों, ग्लिंटेक्स एल बहुत पुरानी सिरप है, बहुत इफेक्टिव सिरप है, बहुत जबरदस्त सिरप है। दोस्तों, इसमें पाए जाने वाले ड्रग के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो इसमें लीवोक्लोप्राइस्टाइन पाया जाता है दोस्तों, जो सूखी खांसी के लिए बहुत उपयोगी, बहुत इफेक्टिव है। जो हमारे मस्तिष्क के तंत्रिका तंत्र को अवरुद्ध करके काम करता है और ये हमारे फेफड़ों पर भी काम करता है। दोस्तों, इसके भी कुछ फेमस ब्रांड नाम है दोस्तों, जैसे जीरोटस और ग्लिंटस है। बहुत ही पुराने ब्रांड नाम है दोस्तों, बहुत फेमस ब्रांड नाम है, जो आपको किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाते हैं। दोस्तों, अब अपन तीसरी सिरप के बारे में बात करेंगे दोस्तों, कोडेक्सेल के बारे में। कोडेक्सेल दोस्तों बहुत ही फेमस सिरप है, बहुत अच्छी सिरप है, बहुत जबरदस्त सिरप है। दोस्तों, इसमें पाए जाने वाले 2 दवाओं के बारे में चर्चा करते हैं। कोडेक्सेल में 2 दवाओं का मिश्रण पाया जाता है दोस्तों, जो लीवोट्रोपिजन और क्लोरोफेनेरामाइन पाया जाता है, जो हमारे मस्तिष्क के तंत्रिका तंत्र को, खांसी पैदा करने वाले तंत्र को अवरुद्ध करके काम करता है और फेफड़ों पर भी काम करता है। दोस्तों, ये तीनों ही सिरप दोस्तों बहुत जबरदस्त सिरप है। आप खांसी होने पर कोई भी एक सिरप को यूज करके खांसी से निजात और छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, 2 साल से ऊपर किसी भी व्यक्ति को आप ये तीनों सिरप को दे सकते हैं। अब अपन इसके डोज के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, और कोई एडल्ट व्यक्ति है, बड़ा व्यक्ति है, तो अपन उसको 10 ml दवा 2 से 3 बार एक दिन में दे सकते हैं। दोस्तों, वही अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो 10 ml दवा 2 से 3 बार एक दिन में दिया जा सकता है। दोस्तों, वही अगर कोई बच्चा 6 से 12 साल का है दोस्तों, तो 5 ml दवा उसको 2 से 3 बार अपन दे सकते हैं एक दिन में। और वही कोई बच्चा 2 से 6 साल का है, तो अपन उसको 2.5 ml दवा 2 से 3 बार एक दिन में दे सकते हैं। दोस्तों, अब अपन बात करते हैं दोस्तों इसके नुकसान के बारे में, दुष्प्रभाव के बारे में। यह दोस्तों एलोपैथी दवा होती है, और वैसे इनके सिरप के कोई साइड इफेक्ट खास नहीं देखे गए, लेकिन फिर भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट जो होते हैं उनके बारे में अपन चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, जैसे कि किसी को उल्टी होना, सर भारी होना, चक्कर आना, नींद आना,
इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है दोस्तों। कोई भी दवा खुद से प्रयोग ना करें, अपने डॉक्टर से जाके संपर्क करें जब आप दवा का प्रयोग करें दोस्तों। आज वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमारे नए नए वीडियो दोस्तों आपको मिलते रहे।